दोस्तों, बादाम का नाम आते ही आपके दिमाग में इसके तमाम फायदे आ जाते हैं और ये सच भी है। वो इसलिए क्योंकि इसका सेवन आपके शरीर और दिमाग दोनों के लिए अच्छा रहता है। लेकिन बादाम खाने के कई फायदे ऐसे भी हैं जिनके बारे में शायद ही आप जानकारी रखते हो। इस दौरान इसका सेवन कई प्रकार की बीमारियों से तो हमको दूर रखता ही है, साथ ही कई रोगों का उपचार भी इसमें छुपा हुआ होता है। लेकिन बादाम खाने के कई फायदे ऐसे हैं जो लोगों में कंफ्यूजन पैदा करते हैं कि बादाम को भिगोकर खाया जाए या फिर सुखाकर, किससे ज्यादा फायदा मिलता है। कुछ लोग इसका सूखा सेवन फायदेमंद बताते हैं तो कुछ इसे भिगोकर खाना ज्यादा फायदेमंद बताते हैं। ऐसे में बादाम खाना आपकी सेहत के लिए अच्छा रहेगा, ये हम आपको बताना चाहते हैं। रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाता है। जी हाँ, बादाम में मिनरल्स, विटामिन और फाइबर भरपूर मात्रा में होता है और इसलिए इसे प्रतिदिन 3 से 4 बादाम का सेवन करना चाहिए, आपके लिए अच्छा रहता है। इसका प्रतिदिन सेवन करने से आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है और आप फिट महसूस करते हैं। वहीं दिल के रोगियों के लिए रामबाण है बादाम। जी हाँ, बादाम का सेवन दिल के रोगियों के लिए बहुत अच्छा रहता है। अगर आपके परिवार में किसी को हार्ट की समस्या है तो प्रतिदिन 3 से 4 बादाम दूध के साथ खाएं। इससे आपका शरीर बलवान तो होगा ही और हार्ट की समस्या भी दूर हो जाएगी। तनाव को कम करे और दिमाग को बनाए तेज। जी हाँ, आजकल की तनाव भरी जिंदगी में बादाम का सेवन आपको तनाव से दूर रखता है और यदि आप प्रतिदिन 4 से 5 बादाम खाते हैं तो पूरे दिन फ्रेश फील करेंगे। इतना ही नहीं, बादाम का सेवन करने से दिमाग तेज रहता है और आपकी सोचने की क्षमता बढ़ जाती है। क्यूरन हेल्डेक्स से अंकुर अस्थाना की रिपोर्ट।